उतर जाएगा अभी सिंगल में यहाँ से प्रसाद, यहाँ से उतर जाएगा। वहाँ से देखो ना, वहाँ से जगह है खाली उतारने का, पार करने का। निकल नहीं बे, डायरेक्ट एक तो उतर जाएगा। अबे तो कोई ईटा रख देंगे यहाँ पे, देखो यहाँ खाली ईटा रख देंगे, हो जाएगा। आते देखना अटक गया। दिमाग से पार होता है गाड़ी। इधर से आना पे उस तरफ से
नहीं जाएगा। नहीं देख रहे देख रहे। तो गाड़ियाँ दिखेगा। कूदो ना जी नहीं। फुचका लेके जा रही है आंटी, खाएगा? फुचका लेके जा रही थी, खाएगा? इधर नहीं लौड़ा, उधर ना लोकर कांडू। कौन? हाँ यहीं से दिखेगा। उलट गया। उठा दे क्या? गैलन का सामान समझा? नहीं नहीं नहीं, नीचे ही था वो, गैलन था लोड, एक तरफ झुका होगा, बैठा दिया होगा गाड़ी। चल भाई थोड़ा चाप के चलो, चाप के चलो।